कि आप अच्छे होंगे। फ्रेंड, आज हम आपको बताने वाले हैं कि अपने फ़ोन में रिंगटोन कैसे चेंज करेंगे। तो फ्रेंड, बहुत ही सिंपल इजी स्टेप बताएंगे, आपको देखना है और फॉलो करना। वीडियो की पूरी जानकारी लेने के लिए वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। अगर फ्रेंड आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो बेल आइकन को दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो फ्रेंड, आपको ऑप्शन देखने में आता है फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना। ओपन करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ आपको ऑप्शन देखने में आता है फ़ोन में, यहाँ से आपको ऑप्शन देखने में आता है फ़ोन में साउंड, आपको साउंड पे क्लिक कर लेना। साउंड पे क्लिक करने के बाद में इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको काफ़ी ऑप्शन देखने में आता है। तो इस प्रकार अपने फ़ोन में साउंड पे क्लिक कर लेंगे। साउंड पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से आपको रिंगटोन पे क्लिक कर लेना। यहाँ से अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज करेंगे। तो आपको जो भी रिंगटोन सेलेक्ट कर लेना, आप यहाँ से चेंज करेंगे, सिम 1 पे सिलेक्ट कर लेंगे। यहाँ से अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज करेंगे। जैसे कि आपको अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज करना है तो आप यहाँ से अपने फ़ोन में कोई भी रिंगटोन सेलेक्ट कर सकते हैं। अपने फ़ोन में रिंगटोन सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज कर सकते हैं। तो इस प्रकार अपने फ़ोन में रिंगटोन चेंज करेंगे। तो अगर फ्रेंड आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो गाइस, तो वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली नेक्स्ट इंटरेस्ट वीडियो में। जब तक के लिए बाय, टेक केयर।